Hey everyone and welcome back to my channel. आज का वीडियो होने वाला है बहुत ही ज़्यादा exciting because yesterday I have received my Nykaa orders. So आज मैं उनकी करने वाली हूँ unboxing. वैसे तो आपने देख ही लिया होगा मेरे शॉर्ट वीडियोस में मैंने उनकी अनबॉक्सिंग की वीडियो डाली है, बट वन पार्सल जो है वो मुझे बाद में रिसीव हुआ. दैट इज़ वाई आई एम unboxing that parcel right here, right now. This is the parcel, and I have ordered some makeup products and some skincare products from Nykaa. And Nykaa is my favorite shopping site because Nykaa has always sent me the orders on time. Just मैं जब भी ऑर्डर करती हूँ जस्ट एक दिन में मेरा ऑर्डर मेरे घर तक आ जाता है. एंड आई हैव नेवर गॉट एनी कंप्लेंट फ्रॉम नायका कि प्रोडक्ट जो है वो ब्रोकन आया है या प्रोडक्ट जो है वो ख़राब आया है. आई हैव नेवर रिसीव्ड एनी प्रोडक्ट डिफेक्टेड. दैट इज़ वाई मैं हमेशा नायका पे ट्रस्ट कर सकती हूँ और मैं हमेशा नायका से ही अपने प्रोडक्ट ऑर्डर करती हूँ. तो लेट्स स्टार्ट द अनबॉक्सिंग. हाँ, सो ये है आई गेस इट्स लैक्मे रोज पाउडर जो मैंने ऑर्डर किया था. इट्स विंटर सो माई स्किन इज़ वेरी ड्राई, सो आई कैन नॉट अप्लाई द कॉम्पैक्ट पाउडर ऑन माई फेस क्योंकि मेरा फेस ऑलरेडी ड्राई है. फेस कॉम्पैक्ट पाउडर लगाने से वो और ज़्यादा ड्राई हो जाता है. तो मैंने ये रोज पाउडर ऑर्डर किया है सो आई कैन अप्लाई अ बिट एंड कैन यू सी लैक्मे सो इट्स लैक्मे रोज पाउडर एंड इसमें सनस्क्रीन भी है और इसका प्राइस जो है इस पे 170 है. बट आई गॉट ऑब्वियसली नायका से ऑर्डर मिला है तो वो थोड़ा सा एंड दिवाली सेल थी तो और ज़्यादा लेस करके प्राइस आया था. तो आई विल मेंशन द MRP हियर एंड द माय प्राइस विच द प्रोडक्ट आई गॉट मैं यहाँ पे डाल दूँगी तो आप देख लेना. नेक्स्ट है जो इसमें लैक्मे का ही ऑर्डर किया था मैंने. लैक्मे का मेकअप रिमूवल वाइप्स. इट्स अ मस्ट इफ़ यू आर अ गर्ल तो आपके पास ये वाइप्स होनी मस्ट है. आपको ये वाइप्स कभी भी नीड हो जाती है इनकी कि किसी फंक्शन के लिए, मैरिज के लिए या फिर किसी छोटे मोटे गेट टुगेदर के लिए रेडी हो रहे हो एंड यू have to wipe your face, you don't have to wash your face, you don't have time to wash your face, so it will work like wonder. So this is Lakme 925 natural yellow cleansing wipe, deep cleanse and hydrate skin. तो इसमें जो है 25 wipes होंगी and I have used one, so 24 है. So this and एक्चुअली मुझे बताते हुए ज़रा से भी शर्म नहीं आ रही है कि ये लैक्मे का ही हॉल होने वाला है बिकॉज मैंने लैक्मे के बहुत सारे प्रोडक्ट ऑर्डर किए थे. सो दिस इज़ लैक्मे का लिपस्टिक. इट्स अ लिक्विड लिपस्टिक फॉरएवर मैट एंड इसका शेड जो है वो है रेड रिवाइवल. यार फोकस कर ले. It's not focusing, so it's red revival shade 03. एंड उसके बाद नेक्स्ट डब्बा जो है उसमें मैंने ऑर्डर किया था L'Oreal. This is my 5th bottle. I cannot survive without this micro essence. मैं इसको लास्ट 2 years से यूज़ कर रही हूँ एंड आई फील लाइक इट्स माई नीड नाउ. इसके बिना आई कैन नॉट लिव.
तो yeah, it suits me really well. My skin is very dry, बहुत dry है. I just can't help it with, but this essence helped me a lot to to make my skin smoother and softer. I don't need to be like, मुझे fair skin tone का कोई ज़्यादा इतना need नहीं है, but my skin should be smoothened and softer. This is my first preference with any product. So ये मेरी बहुत help करता है. So next, ये लैक्मे ने ही मुझे लैक्मे एब्सोल्यूट का लिपस्टिक जो है वो एज अ गिफ्ट भेजा है, एज अ टेस्टिंग प्रोडक्ट, लाइक इट्स अ टेस्टर, नॉट फॉर सेल. सो if you guys I will make my lipsticks haul, जो कि मैं वीडियो शूट करूँगी, आज ही करूँगी, बिकॉज ऑफिस के साथ यूट्यूब मैनेज करना इज़ वेरी टफ. You don't get time to shoot videos when you're working woman. So I have decided my weekends are for my YouTube and then my weekdays are for my office work. So I will shoot the lipstick which I have my lipsticks haul. मेरे पास जितनी भी लिपस्टिक्स हैं उनका मैं वीडियो शूट करूँगी for you guys. And okay, let's get back to the order. उसके बाद मैंने ऑर्डर किए थे आइकॉनिक का ट्विन पैक. ऑफ कोर्स ये 320 का है, बट ऑब्वियसली मुझे डिस्काउंट पे मिला था. सो 2 kajals were there. There are the kajals. So and ये वाली लिपस्टिक भी मैंने अभी ऑर्डर की थी, ये वाली भी. तो काजल को छोड़ते हैं, लिपस्टिक पर आते हैं. एंड ये वाली लिपस्टिक का शेड्स जो है मैं अभी वेयर कर रही हूँ. मास्क में आपको दिखेगा नहीं. सो इफ यू वांट, शुड आई रिमूव द मास्क? ओके, निकाल ही देती हूँ. ये वाला शेड मैंने अभी वेयर किया हुआ है, यू गाइस सी. एंड इट्स अ वेरी प्रिटी न्यूड शेड. आप इसको अप्लाई करेंगे तो इट विल नॉट लुक लाइक कि आपने लिपस्टिक लगाई है. ओ माय गॉड, लिक्विड लिपस्टिक लगाई है. इट्स अ वेरी न्यूड. ये आपके लिप्स पर ऑलमोस्ट आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपने लिपस्टिक लगाई है. इट्स वेरी लाइट, इट्स वेरी लाइट वेट. एंड लैक्मे की है, नॉन ट्रांसफरेबल है. एंड एक बार लगा के आप उसको देख सकते हैं कि ये 3-4 घंटे तक तो नहीं निकलती है, बट या नो वन लास्ट फॉर द 24 आवर्स जैसे कि ये लोग प्रॉमिस करते हैं. ऐसा कुछ नहीं होता कि आपको टचअप की ज़रूरत हमेशा पड़ती है. तो दिस इज़ द शेड एंड इसका शेड है 13 न्यूड पिंक. एज आई सेड, इट्स अ न्यूड पिंक. एंड मैं मास्क वापस से लगा लेती हूँ. ओके, यार मास्क लगा के वीडियो बनाना इज़ माई चॉइस. आई फील लाइक कि मास्क के साथ आई एम वेरी कंफर्टेबल. सो मैं मास्क के साथ वीडियो बनाती हूँ, बट ऐसा नहीं है कि मुझे मास्क कंपलसरी है. नेक्स्ट हम लोग आते हैं हमारे प्रोडक्ट पे. ये मैंने ऑर्डर नहीं किया था. नवंबर इज़ माई बर्थ मंथ, सो नायका हैज सेंट मी एज अ बर्थडे गिफ्ट. सो इट्स अ परफ्यूम. इफ़ यू वांट मी ओपन कर ही देते हैं. So it's a very small, छोटी सी बोतल है, छोटी सी. And its fragrance it's very royal. It's very royal.
I really loved it. And normally I'm a very choosy person towards perfume. I don't like the very strong ones. I am allergic with the strong fragrances, so I like to use light perfumes, light fragrance. So it's a perfect for me. It's very light in fragrance. It's not that strong one. So yeah, love it. I think Nykaa knows me well. Thank you, Nykaa. Thank you so much for that, for this lovely cute sa chotu sa perfume. And then I have got these 2 masks free with this product. And L'Oreal के मास्क जो है, शीट मास्क जो है, आर वेरी गुड. मैं जब भी इसको ऑर्डर करती हूँ तो आई ऑलमोस्ट गेट 2 or 3 masks free with this product. And I use these sheet masks and these are awesome. I have used 3 different companies sheet mask, but I probably prefer to use L'Oreal sheet mask because इनका serum जो है वो भर के होता है. And what we need in a sheet mask, serum. And Nykaa के sheet masks okay, Garnier sheet mask double okay, and L'Oreal sheet masks triple okay. These 3 companies sheet masks are must. You have to buy and you have to use, and you will see कि ये definitely these masks are A1 quality masks. So yeah, this is all of my haul video. And आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ. एंड जो साइड में जो बेल आइकन है उसे हिट कर दीजिए ताकि आप मेरे चैनल्स पे आने वाली अपकमिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन पा सकें. एंड फॉर नाउ दिस इज़ मी नीलम सेइंग गुड बाय. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो. थैंक यू.